हाय मॉमीज एंड डैडीज, वेलकम बैक टू मॉमकॉम इंडिया। अगर आपका एक न्यूबॉर्न बेबी है तो आई एम श्योर आपका एक वरी ये होगा कि अगर बच्चे को सर्दी जुकाम हो जाए तो मैं क्या करूं। तो इस टॉपिक पे मैंने ऑलरेडी एक वीडियो किया है, अपने एक्सपीरियंस से ऐसी कुछ रेमेडीज शेयर करी हैं जो आपके बच्चे का ध्यान रखने में आपको हेल्प करेंगी। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहां जाके चेक कर लीजिएगा। इस वीडियो में हम बात करेंगे प्रिवेंशन की कि हम ऐसा क्या करें कि हम बच्चे को सर्दी जुकाम होने से बचा सकें, स्पेशली ड्यूरिंग वेदर चेंज। जैसे अभी फेब्रवरी है, विंटर्स जा रही हैं, समर्स आ रही हैं, तो इस टाइम पे क्या होता है, बच्चों को एक्सपोजर होने के चांसेस हो जाते हैं। हर वेदर चेंज में बच्चे ज़्यादा बीमार पड़ते हैं, तो इस टाइम पे हम बच्चों का कैसे ध्यान रखेंगे उसके टिप्स मैं इस वीडियो में आपसे शेयर करूंगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को हिट कर लीजिएगा, जिससे हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिल जाएगा। ऑल्सो हमारी वेबसाइट चेकआउट करना मत भूलिएगा, momcomindia.info, जहाँ पे आपको काफ़ी सारे आर्टिकल्स मिलेंगे, राइट फ्रॉम प्रेगनेंसी टू पेरेंटिंग टू बेबी केयर। अब इसी के साथ वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है हाइजीन मेंटेन करना, जिससे कि बच्चे को काफ़ी सारे इन्फेक्शंस या काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स जो हैं उससे आप दूर रख सकते हो। मैंने जितना हैंड हाइजीन और मास्क हाइजीन नूर के साथ किया है उतना कबीर के टाइम पे भी नहीं किया था, और कबीर के टाइम पे मेरी ये लर्निंग थी कि ये मुझे ज़्यादा करना चाहिए था, अपने ऊपर भी और अगर कोई बच्चों से मिलने आ रहा है तो उनके साथ भी। तो बहुत ही सिंपल है, रूल है कि बेबी को टच करने से पहले आपको इंश्योर करना है कि आपके हाथ बिल्कुल क्लीन हो। आप सैनिटाइज भी कर सकते हैं, बट बेटर तरीका होता है अपने हाथों को अच्छे तरीके से प्रॉपर किसी एंटीसेप्टिक लिक्विड से वॉश करना। तो ये तो हो गया हैंड हाइजीन। इसके अलावा मास्क हाइजीन, अगर आप या कोई बच्चे से मिल रहा है जिनको हल्की सी भी खांसी है या जुकाम है, ज़रूरी नहीं है कोविड हो, बट अगर कोई नॉर्मल सा भी वायरल आपको हुआ है तो इट इज़ बेटर कि आप मास्क पहन के बच्चे के पास रहें, स्पेशली जो मदर और फादर होते हैं, क्योंकि मदर बच्चे को फीड करा रही है तो आपसे बच्चे को इन्फेक्शन होने के ज़्यादा चांसेस होते हैं। तीसरी चीज़ है कि बच्चे के आसपास भी आपको हाइजीन मेंटेन करना है। मेक श्योर कि बच्चे को आप जहाँ लिटाएं वो एरिया बिल्कुल क्लीन हो। बच्चा अगर ऑलरेडी अपने हाथ या चीज़ें मुंह में डाल रहा है तो वो चीज़ें हर बार प्रॉपर स्टेरिलाइज्ड हों या प्रॉपरली वॉश्ड हों, डिपेंडिंग ऑन आप क्या यूज़ कर रहे हो। और बच्चे के हाथ भी आप प्रॉपर धोते रहें बीच बीच में, अगर बच्चा हाथ मुंह में डालता है, या फिर आप उन्हें मिटन्स पहना के रखें। तो इस तरीके से अगर आप इन चीज़ों को मेंटेन करेंगे तो काफ़ी हद तक बच्चे काफ़ी सारी प्रॉब्लम से दूर रहेंगे। दूसरा मेरा टिप है बच्चों की क्लोथिंग को लेके। अब बच्चों को सही लेयरिंग करना बहुत ही ज़रूरी है, जिससे कि जब वेदर चेंज होता है या टेम्परेचर में फ्लक्चुएशंस होती हैं तो बच्चे प्रोटेक्टेड रहते हैं, उन्हें ठंड लगने जैसी प्रॉब्लम नहीं होती है। तो आप चाहे गर्मी हो चाहे सर्दियाँ हों, आप लेयरिंग करिए। उससे क्या होगा कि अगर दिन का टेम्परेचर थोड़ा सा चेंज हुआ तो आप एक लेयर उतार सकते हैं, रात को टेम्परेचर चेंज हुआ, ठंड बढ़ गई तो आप लेयर चढ़ा सकते हैं। तो इस तरीके से बच्चे प्रोटेक्टेड रहते हैं। लेयरिंग कैसे करना है उस पर भी मेरे चैनल पे एक वीडियो है, आप वो चेक कर सकते हैं। तीसरा टिप है मेरा मसाज और बाथ से रिलेटेड। गाइज, मैं अपने दोनों बच्चों के एक्सपीरियंस से आपको बता सकती हूँ कि सबसे ज़रूरी चीज़ जो उनकी हेल्थ को लेके, स्पेशली पहले साल में जहाँ पे वो काफ़ी छोटे होते हैं, उन्हें बहुत ज़्यादा आप दवाइयाँ नहीं दे सकते और बहुत ट्रीटमेंट उनका नहीं कर सकते, बच्चों का ध्यान रखने में, बच्चों की रिकवरी में, बच्चों को स्ट्रेंथ बिल्ड करने में, इम्यूनिटी बिल्ड करने में जो चीज़ काम आती है वो है डेली मसाज देना और नहाना। हमने विंटर्स में भी नूर को भी और कबीर को भी रोज़ बाथ दिया है। इनफैक्ट नूर को रोज़ मसाज भी मिलता है, दिन में 2-2 बार भी मिलता है। तो ये होती है इंपॉर्टेंस मसाज की। मसाज पूरे ब्लड सर्कुलेशन के ऊपर काम करता है, बच्चे को स्ट्रॉन्ग बनाता है। जो भी सर्दी खांसी बच्चे को हुई भी होती है उसको भी जाके मसाज की गर्माहट पिघला देती है। तो अगर आप ये डेली बेसिस पे कर रहे हो तो जो छोटी मोटी प्रॉब्लम्स बच्चे को हो रही हैं वो डेली ही निकलती रहती हैं, आपको उसके बारे में पता भी नहीं चलता। अच्छा ऑयल यूज़ कीजिए, सही टेक्निक मसाज की यूज़ कीजिए, उससे आप मसाज करेंगे तो मसाज कोल्ड एंड कफ और ये साइनसेस को खोलने का भी काम करता है। इसी के साथ आता है बात। बच्चे को रोज़ नहलाना बहुत ही ज़रूरी है, जिससे बच्चे की बॉडी पे अगर थोड़ा बहुत इन्फेक्शंस या जर्म्स वगैरह हैं भी तो भी वो अच्छे से निकल जाते हैं और बच्चा बिल्कुल क्लीन हो जाता है। अगला मेरा टिप है कि स्पेशली सर्दियों के टाइम पे आप ऑयल हीटर का यूज़ ज़रूर कीजिए। ऑयल हीटर रखने से बच्चे काफ़ी वार्म और काफ़ी कोजी फील करते हैं। तो क्या होता है, जब हम बच्चों को बहुत ज़्यादा कपड़े पहनाते हैं क्योंकि ठंड है तो बच्चे काफ़ी डिस्कम्फर्ट में आ जाते हैं, और जब वो रोते हैं तो हम समझ नहीं पाते कि भाई ये भी एक रीज़न हो सकता है रोने का। तो आप ऑयल हीटर रूम में यूज़ कीजिए, उस टाइम तक यूज़ कीजिए जब तक आप उठे हुए हैं। सोने से पहले हीटर को बंद कर दीजिए
लीजिए ताकि बहुत ज़्यादा एक्सेसिव गर्मी भी आप रूम में अवॉइड कर सकें। एंड मेरा नेक्स्ट टिप है सन एक्सपोजर। ऑल्दो हम न्यूबॉर्न बेबीज को डेली बेस पे विटामिन डी ड्रॉप ज़रूर देते हैं, बट देर इज़ नथिंग बेटर देन सन एक्सपोजर। सुबह 10 बजे से पहले वाली जो धूप होती है वो आप डेली बेस पे 20 मिनट से लेकर आधा घंटा अपने बेबी को दीजिए। वो सबसे नेचुरल फॉर्म है विटामिन डी का। उसके अलावा वो बॉडी में एक गर्मी क्रिएट करता है, एक नेचुरल हीट क्रिएट करता है जो बच्चों को बहुत सारे इन्फेक्शन से दूर रखता है। थोड़ी बहुत सर्दी वगैरह हो भी रही होती है तो उसको भी जाके मेल्ट करके पॉटी के थ्रू बाहर कर देता है। तो सन एक्सपोजर एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है आपके न्यूबॉर्न बेबी की ग्रोथ और डेवलपमेंट में। सो दैट्स अबाउट इट गाइज। इन टिप्स का अगर आप ध्यान रखेंगे तो आपके बेबी की जो जर्नी है वो काफ़ी स्मूथ रहेगी। ऑल्दो घबराने की बात नहीं है, ये बहुत ही कॉमन है कि पहले साल में बच्चों को 8 से 10 बार सर्दी जुकाम होता है। ये उनकी इम्यूनिटी के लिए भी बहुत अच्छा है क्योंकि वो एक नए एनवायरनमेंट को अडेप्ट कर रहे होते हैं। इस एनवायरनमेंट में वायरसेस हैं, वो वायरसेस उनकी बॉडी में आएंगे, बॉडी उनसे लड़ना सीखेगी, एंटीबॉडीज प्रोड्यूस करेगी और इसी तरीके से उनकी इम्यूनिटी बढ़ेगी। बट हम अपनी तरफ से किस हद तक उन्हें प्रिवेंट कर सकते हैं वो मैंने आज आपसे शेयर कर दिया। अगर हो जाए तो हम क्या कर सकते हैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहां जाके उसे चेक कर लीजिएगा। और वीडियो एंड करने से पहले एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर कर देती हूँ। सब लोग मेरे से पूछते हैं कि आप कबीर के लिए, नूर के लिए क्या प्रोडक्ट्स यूज करते हो। तो मॉमकॉम इंडिया का अमेजोन पे एक स्टोर फ्रंट बना हुआ है। अलग अलग कैटेगरीज में अलग अलग प्रोडक्ट्स हमने लिस्ट करे हुए हैं जो हम बच्चों पे या अपने घर के लिए यूज करते हैं। आप वो स्टोर फ्रंट पे जाइए, वहां से जाके वो प्रोडक्ट सिलेक्ट कीजिए, आप डायरेक्टली अमेजोन से उसको परचेज कर पाएंगे। वो अमेजोन पे ही है। सिर्फ हमारा स्टोर फ्रंट आपको हेल्प करेगा ये देखने में कि हम क्या यूज करते हैं। तो उसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, जरूर चेक कर लीजिएगा। थैंक यू, बाय बाय।